तुम दुनिया के सबसे शरीफ इंसान बन जाओ, फिर भी कोई ना कोई ऐसा जरूर मिलेगा जो कहेगा कि तुमने मेरा इस्तेमाल किया। पर मसला तुम्हारी नीयत में नहीं होता। असल मसला यह है कि लोग रिश्तों में इंसान नहीं बल्कि एक गुलाम ढूंढते हैं जो तुम्हारे हर जोक पर हंसता है, वो पीठ पीछे मजाक भी उड़ाता है, जो तुम्हारी गलती पर डांटता है, उसकी बातें तुम्हें जहर लगती हैं, जो हर वक्त तुम्हारे साथ खड़ा है, उसकी कोई वैल्यू नहीं होती, जो तुम्हें इग्नोर करता है, तुम उसी के पीछे पागल होते हो, जो बहुत मीठा बोलता है, उसके अंदर अक्सर